टोंक में हुआ इनकलाबी मुशायरे का आयोजन। शोरा ने पढ़े एक से एक बढ़कर कलाम। जिला मुख्यालय पर मलिका फिरदौस जमानी बेगम मुस्लिम मुसाफिर खाना सबील शाह की चौकी टोंक पर ऑल इंडिया इनकलाबी मुशायरा। राजस्थान पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के सदर मोहम्मद आसिफ खान मेहमान खुसूसी में मुशायरा सदर महबूब उस्मानी, पूर्व जिला शिक्षा अधिकारी टोंक मेहमान एजाजी मौलाना मोहम्मद आमिर सिद्दीकी नदवी, अंसार इंदौरी, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट दिल्ली। बाहर से आए सभी शायरों ने अपने अपने कलामों से टोंक में अपने जज्बात पेश किए। इस पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया ज़िला टोंक के सदर अब्दुल लतीफ़ ने सभी शायरों व मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। सूबे के सदर मोहम्मद आसिफ केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि केंद्र सरकार बौखला गई है, जो ईडी के छापे पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के दफ्तरों पर पड़वा चुकी है, लेकिन उसको सिर्फ कागज़ पेन के सिवा कुछ नहीं मिला। प्रोग्राम के कन्वीनर नासिर खान ने सभी मेहमानों को माला पहनाकर स्वागत किया और शुक्रिया अदा किया। हम और आप पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के कैडर्स जो रात दिन एक करके देश को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इस मौके पर पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के इस प्रोग्राम में जिसने डोनेशन दिया उन लोगों को सम्मान दिया गया। उस पर है 313 काफी है। हम क्या बंदूकें कैसी ढाल, जो कुत्ता भी ज्यादा भौंके उस कुत्ते के पट्टा डाल। समाप्त करे के बस खांसी से डरने वाले। अरे वाह वाह, बस खांसी से डरने वाले। हम कभी कर दे तो बेहोश हो जाते थे लोग। बस खांसी से डरने वाले। अरे वाह वाह, बम की धमकी देते हैं। हाँ हाँ, बस खांसी से डरने वाले बम की धमकी देते हैं। घुटनों के बल चलने वाले बम की धमकी देते हैं। बस खांसी से डरने वाले बम की धमकी देते हैं। घुटनों के बल चलने वाले बम की धमकी देते हैं। और हल्दी घाटी के मैदान से पानीपत की धरती तक हर मैदान से भगने वाले बम की धमकी देते हैं। हर मैदान से भगने वाले बम की धमकी देते हैं। हर मैदान से भगने वाले बम की। ये क्या जरूरत से ज्यादा एक भी दिन का नहीं रखते, भले ही रोज खाते हैं मगर सर्रा नहीं रखते। क्या जरूरत से ज्यादा एक भी दिन का नहीं रखते, भले ही रोज खाते हैं मगर सर्रा नहीं रखते। कि यकीन करना है उस पर तो परिंदों की तरह से कर, परिंदे कल के खातिर चोंच में दाना नहीं रखते। यकीन करना है उस पर तो परिंदों की तरह से कर, परिंदे कल के खातिर चोंच में दाना नहीं रखते। परिंदे कल के खातिर। और मुसलमानों की पस्ती की वजह बता रहा हूं, अगर ऐसा हो जाए तो मुसलमान की पस्ती खत्म हो जाएगी, कसम अल्लाह पाक की। शेर सुने आप, यहाँ पर एक लफ्ज आएगा नमूद। नमूद का मतलब आप माने उदय होना, निकलना, दोबारा उगना। शेर समझ, जो उसकी राह में हम बस सुजूद हो जाएं, जो उसकी राह में हम बस सुजूद हो जाएं, जो उसकी राह में हम बस सुजूद हो जाएं, तमाम दुनिया में फिर से नमूद हो जाए। हाय हाय